गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। ओके, प्रीवियस लेक्चर में आपणे सिलेबस नु डिटेल डिस्क्रिप्शन जोयुं हतुं। हवे मां तमारुं फर्स्ट जे यूनिट छे J2EE प्लेटफॉर्म JDBC जावा डेटा बेस्ड कनेक्टिविटी। ओके, यूनिट वन में जे आ तमारा बे टॉपिक्स छे, एक तो J2EE प्लेटफॉर्म ने JDBC, आ बे पार्ट छे। એમાં J2EE પ્લેટફોર્મ જે છે તમારું, એ તમારું થિયરી કન્સેપ્ટ છે, અને JDBC જે છે તમારું, એ જાવા ડેટાબેઝ કનેક્ટિવિટી પ્રેક્ટિકલ છે, જેમાં આપણે ડેટાબેઝના પ્રોગ્રામ્સ કનેક્શન ડેટાબેઝ કનેક્શનના પ્રોગ્રામ કરવાના રહેશે। ઓકે, એમાં રેકોર્ડ એડ કેમ કરવાનો, ડિસ્પ્લે કેમ કરાવવાનું, ડેટાબેઝમાં રેકોર્ડ અપડેટ કેમ કરવાના, ડિલીટ કેમ કરવાના, અને અલગ અલગ જે તમારી ડેટાબેસીસ છે, એક્સેસ હોય, MySQL હોય કે ઓરેકલ હોય, આપણે ત્રણે સાથે એનું કનેક્શન કરવાનું અને એમાં તમારા રેકોર્ડ્સનું નેવિગેશન કરવાનું છે। ઓકે, ઇન્ટ્રોડક્શન ટુ જાવા ટુ એન્ટરપ્રાઇઝ એડિશન। SAM4 માં આપણે ઓલરેડી જાવા લેંગ્વેજ સ્ટડી કરી ગયા છો। ઓકે, ઈ જે છે તમારું, ધેટ ઇઝ યોર કોર જાવા બેઝિક। ઓકે, એડવાન્સ જાવાના જો તમારું પ્રોગ્રામિંગ કરવું હોય તો એની પહેલાં તમારું કોર જાવાનો કન્સેપ્ટ ક્લિયર હોવો જોઈએ, તો જ તમે એડવાન્સ જાવાના પ્રોગ્રામ કરી શકો। ઓકે, હવે યુનિટ વનમાં આપણે જે જોઈએ, ઇન્ટ્રોડક્શન ટુ જાવા ટુ એન્ટરપ્રાઇઝ એડિશન। જાવા વોઝ ડેવલપ્ડ બાય જેમ્સ ગોસલિંગ, એન ઇન્જિનિયર ઓફ સન માઇક્રોસિસ્ટમ, ઇન 1991। આ જે વસ્તુ છે કોર જાવા, આપણે ઓલરેડી SAM4માં જોઈ લીધું છે કે જાવા જે છે ડેવલપ કોને કરેલું હતું, જેમ્સ ગોસલિંગે, એન ઇન્જિનિયર ઓફ સન માઇક્રોસિસ્ટમ, ઇન 1991। કયા ઇયરમાં કર્યું હતું? 1991માં। ઓકે, જાવા વોઝ પ્રીવિયસલી નોન એઝ ઓક। જાવા જે છે પ્રીવિયસલી શું કહેવાતું, કયા નામે ઓળખાતું? ઓક। બટ ઇટ વોઝ એન એક્ઝિસ્ટિંગ લેંગ્વેજ, સો ધેર વોઝ એન નીડ ટુ રીનેમ ઇટ। ઓકે, એને એક્ઝિસ્ટિંગ લેંગ્વેજ હતું, મીન્સ ઓલરેડી જે તમારી લેંગ્વેજ હતી એની જરૂર પડી કે એ લોકો એને રીનેમ કરે। ઇટ વોઝ રીનેમ્ડ વિથ નેમ જાવા ઇન 1995। 1991માં એ ઇન્વેન્ટ કર્યું હતું જાવા, જે પહેલાં કયા નામે ઓળખાતું? ઓક। બટ લેટર ઓન એનું એ લોકોએ નામ રીનેમ કરી અને શું રાખ્યું? જાવા। કયા ઇયરમાં? 1995માં। જાવા વોઝ ધ લેટિન નેમ ઓફ ધ કોફી બીન્સ। જાવા જે છે એ નામ કોના ઉપરથી રાખેલું છે? કોફી બીનનું નામ છે જાવા, એના ઉપરથી લેટિન વર્ડ છે જાવા। ઇનિશિયલી ઇટ વોઝ યુઝડ ટુ ડેવલપ કન્ઝ્યુમર બેઝડ એપ્લિકેશન સચ એઝ માઇક્રોવેવ, રિમોટ કંટ્રોલ, ટીવી VCR એન્ડ સો ઓન। ઓકે, ઇનિશિયલી જે જાવા હતું, બરાબર છે, એ શેની માટે ડેવલપ કરેલું હતું? કન્ઝ્યુમર બેઝ એપ્લિકેશન, ફોર એક્ઝામ્પલ માઇક્રોવેવ, જે આપણા ઇલેક્ટ્રિકલ એપ્લાયન્સીસ છે, બરાબર છે, એનું પ્રોગ્રામિંગ માટે એ લોકોએ જાવા ઇન્વેન્ટ કરેલું હતું। માઇક્રોવેવ, રિમોટ કંટ્રોલ, ટીવી VCR એન્ડ સો ઓન, આ જે બધી વસ્તુ છે, બરાબર છે, ઇલેક્ટ્રોનિક તમારા ગેજેટ્સ, ફોર એક્ઝામ્પલ રિમોટ હોય, માઇક્રોવેવ હોય, ટીવી VCRનું, એ બધાનું પ્રોગ્રામિંગ માટે એ લોકો જાવા લેંગ્વેજનો યુઝ કરતા। ધેન ઇટ વોઝ યુઝડ વિથ એપ્લિકેશન સોફ્ટવેર બેઝડ એપ્લિકેશન ધેન ઇટ વોઝ યુઝ વિથ એપ્લિકેશન સોફ્ટવેર એપ્લિકેશન સોફ્ટવેર હોય એપ્લિકેશન્સ, એની માટે જાવાનો યુઝ થતો। ધેન આફ્ટર જાવા અનેબલ્ડ વેબ બ્રાઉઝર વર ઓલ્સો ઇન્વેન્ટેડ।
लेटर ऑन शू थी एना पछी जावा सपोर्ट करता होय एवा ब्राउजर पण ए लोको इन्वेंट कर्या बराबर। फॉर एक्जाम्पल विच वॉज नोन एज हॉट जावा ब्राउजर जे तमारा जावा लैंग्वेज ने सपोर्ट करे एवं ब्राउजर्स ए लोको इन्वेंट कर्या जेथी करीने तमे जावाना प्रोग्राम्स ना जे पेजिस होय ए तमे इजीली ओपन करी सको। ओके नेक्स्ट पॉइंट जावा टू प्लेटफॉर्म इज डिवाइडेड इंटू थ्री प्लेटफॉर्म्स। ओके जावा टू प्लेटफॉर्म छे ए थ्री प्लेटफॉर्म्स में डिवाइड थयेलू छे कया कया जे टू एस ई जावा टू स्टैंडर्ड एडिशन जे टू डबल ई जावा टू एंटरप्राइज एडिशन एंड जे टू एम ई जावा टू माइक्रो एडिशन। आ त्रण अलग अलग प्लेटफॉर्म्स छे बराबर जे टू एस ई जे टू डबल ई अने जे टू एम ई। ओके आपणे जे स्टडी करवानुं छे दैट इज जावा टू एंटरप्राइज एडिशन जे टू डबल ई। नेक्स्ट पॉइंट कोर जावा एप्लिकेशन ओनली प्रोवाइड्स फेसिलिटी टू वर्क विथ विंडोज बेस एप्लिकेशन। ओके कोर जावानी में तमे कोईपण एप्लिकेशन डेवलप करो बराबर तो ये तमने फेसिलिटी आपती विंडोज बेस एप्लिकेशन्स। सो इफ वी रिक्वायर्ड डेवलपिंग द एंटरप्राइज लेवल एप्लिकेशन इट विल नॉट वर्क। हवे कोर जावा में तमे कोईपण एप्लिकेशन डेवलप करेली हो तो ये खाली विंडोज बेस एप्लिकेशन पर वर्क करे पण जो तमारे एंटरप्राइज लेवल एप्लिकेशन डेवलप करवी हो तो कोर जावा एमा नो चाले। एनी माटे आपणे शुं जोशे एडवांस जावा प्रोग्रामिंग जावा टू डबल ई जावा टू डबल ई एंटरप्राइज जे तमारू लेवलनू प्रोग्रामिंग होय एनी माटे तमारे जे टू डबल ई नो यूज करवो पड़े। एडवांस जावा प्रोग्रामिंग प्रोवाइड्स द फेसिलिटी टू डेवलप द एंटरप्राइज बेस्ड एंड इंटरनेट बेस्ड एप्लिकेशन। जे टू डबल ई ऑल्सो प्रोवाइड्स अ वे टू डेवलप डिस्ट्रीब्यूटेड एप्लिकेशन विथ इट्स एपीआई। हवे जे टू डबल ई जे छे तमने फेसिलिटी प्रोवाइड करे के तमे डिस्ट्रीब्यूटेड एप्लिकेशन डेवलप करता हो तो पण एनी माटे एना एपीआईस प्रोवाइड करे। ओके नेक्स्ट पॉइंट एमां जे छे तमारू जे टू डबल ई इज एन ओपन सोर्स। जे टू डबल ई शू छे तमारू ओपन सोर्स छे बराबर। इट रिड्यूस द कॉस्ट ऑफ डेवलपिंग मल्टी टायर एप्लिकेशन। हवे जे टू डबल ई में जो तमे कोईपण एप्लिकेशन बनावो तो एनु कॉस्ट ऑफ डेवलपमेंट ओछू हशे। इट रिड्यूस द कॉस्ट ऑफ डेवलपिंग मल्टी टायर एप्लिकेशन जो तमे डेवलप करो यूजिंग जे टू डबल ई तो एनु कॉस्ट कम्पेरेटिवली ओछू होय ओछू थाशे। इट प्रोवाइड्स अ नंबर ऑफ एपीआईस टू डेवलप द डिफरंट टाइप्स ऑफ एप्लिकेशन्स। ए तमने घणा बधा जे टू डबल ई जे छे तमने घणा बधा एपीआईस प्रोवाइड करे। एपीआईस इन द सेंस जे आपणे हेडर फाइल्स जेम सी मां अने सी प्लस प्लस मां इन्क्लूड कराओ छो कोर जावामां जेम आपणे इम्पोर्ट करावता पेकेजिस सेम वे जे टू डबल ई छे तमने घणा बधा एपीआईस प्रोवाइड करे जेनाथी तमे अलग अलग एप्लिकेशन्स डेवलप करता हो तो तमने ईजी पड़े। सच एस JDBC जावा डेटाबेस कनेक्टिविटी। हवे तमारे कनेक्टिविटीना प्रोग्राम करवा होय तो एनी माटे तमने JDBCનો यूज़ करी शको एपीआईનો यूज्ड फॉर मेकिंग कनेक्शन बिट्वीन द जावा प्रोग्राम एंड द डेटाबेस। जावा प्रोग्राम અને ડેટાબેસ નું કનેક્શન કરવું હોય તો આપણે JDBC API નો યુઝ કરવાનો હશે। JSP એન્ડ સર્વલેટ ટુ ક્રિએટ ધ ડાયનામિક વેબ પેજીસ। માની લો તમારે કોઈ પણ ડાયનામિક વેબ પેજીસ જન બનાવવા હોય તો એની માટે તમારે JSP અને સર્વલેટ નો યુઝ કરી શકો। EGB फॉर क्रिएटिंग द बिजनेस लॉजिक। बिजनेस लॉजिक
तमारे डेवलप करवू होय तो एनी माटे आपणे ईजीबी नो यूज करवानो छे। आरएमआई रिमोट मेथड इन्वोकेशन टू क्रिएट द रिमोट ऑब्जेक्ट्स क्लाइंट एंड सर्वर बेस्ड एप्लीकेशंस एक्सेट्रा। ओके सो इट प्रोवाइड्स डिस्ट्रीब्यूटेड कॉम्प्यूटिंग फ्रेमवर्क एंड विथ दिस फीचर इट रिड्यूस द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एप्लीकेशन। हवे तमने J2EE छे घणा बधा APIs प्रोवाइड करे जेनाथी आपणी अलग अलग रिक्वायरमेंट बधी फुलफिल थई शके। हवे तमे डिस्ट्रीब्यूटेड कॉम्प्यूटिंग फ्रेमवर्क नी फेसिलिटी प्रोवाइड करे जेनाथी शुं थशे तमारू कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एप्लिकेशन जे एनी कॉम्प्लेक्सिटी छे ई घणी रिड्यूस थई जशे। J2EE प्लेटफॉर्म ऑल्सो इन्क्लूड द कंसेप्ट ऑफ कंटेनर्स टू प्रोवाइड द इंटरफेस बिट्वीन द क्लाइंट सर्वर एंड द डेटाबेस। हवे J2EE प्लेटफॉर्म जे छे ई तमने कंटेनरनो कंसेप्ट प्रोवाइड करे छे। कंटेनर जेनाथी शुं थशे इंटरफेस बिट्वीन द क्लाइंट सर्वर एंड द डेटाबेस। जे क्लाइंट सर्वर अने डेटाबेस वच्चेनुं जे कम्युनिकेशन छे ई इजीली थई शके ड्यू टू कंटेनर्स। इट डिफाइन्स अ फ्लेक्सिबल स्टैंडर्ड धेट केन बी बिल्ट ऑन आइधर अ सिंगल कॉम्प्यूटर ऑर डिप्लॉयड एक्रॉस सेवरल सर्वर्स। हवे तमने फ्लेक्सिबल स्टैंडर्ड छे के तमे सिंगल कॉम्प्यूटर ऊपर पण तमे तमारी एप्लिकेशन डेवलप करी सको और सर्वर ऊपर पण डिप्लॉय करी सको। ईच प्रोवाइडिंग अ स्पेसिफिक सेट ऑफ J2EE सपोर्टिंग सर्विसेस। ई तमने J2EE नी बधी सपोर्टिंग सर्विसेस प्रोवाइड करे। नाउडेज J2EE प्रोवाइड्स मेनी फ्रेमवर्क सच एस JSF जावा सर्वर फेसिस स्प्रिंग स्ट्रट हाइबरनेट टू डेवलप अ वेरी एट्रेक्टिव सिक्योर यूजर फ्रेंडली डेटाबेस ड्रीवन एंटरप्राइज एप्लिकेशन। हवे नाउडेज जे छे J2EE घणु बधु एडवांस फ्रेमवर्क्स तमने प्रोवाइड करे छे। फॉर एक्जाम्पल JSF जावा सर्वर फेसिस देन आफ्टर स्प्रिंग छे स्ट्रट छे हाइबरनेट छे जेनो यूज करीने तमे एकदम एट्रेक्टिव सिक्योर अने यूजर फ्रेंडली डेटाबेस ड्रीवन एप्लिकेशन एंटरप्राइज एप्लिकेशन डेवलप करी सको। ओके थैंक यू। नेक्स्ट में आपणे फर्धर कंटीन्यू करशी।